हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू ऑल ऑफ यू इन माय चैनल इजी नुस्खे। और जैसे कि आप देख रहे हैं, मौसम अब बदलने लगा है। हम ठंडियों से गर्मियों की तरफ बढ़ने लगे हैं। उसी के साथ साथ हमें बहुत सारे रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शंस होने लगे हैं। हम खांसी, सर्दी, ज़ुकाम, गले की दर्द से बहुत ही ज़्यादा परेशान हैं। आपकी खांसी को दूर करने के लिए मैं एक बहुत ही अच्छा कफ सिरप लेके आई हूँ, जो कि एक प्योरली होम्योपैथिक मेडिसिन है और इसको नेचुरल प्लांट बेस्ड इंग्रेडिएंट से बनाया गया है। जो नेम है इसका वो है स्वाबे इंडिया की टसिस्टिन प्लस कफ सिरप। और ये जो है इसके इंग्रेडिएंट्स जो हैं वो हैं ब्रियोनिया, ड्रोसेरा, यूकेलिप्टस, आइपिका कुहाना, एंटीमोनियम, सल्फ्यूरेटम, ऑरियम और एक्सिपिएंट्स और अल्कोहल को मिला के बनाया गया है। इसके जो यूजेस हैं वो मेनली कफ के लिए हैं, जैसे स्पास्मोडिक कफ, पेन ड्यू टू कफ, चाहे एक्यूट और क्रोनिक ब्रोंकाइटिस, कोई भी रेस्पिरेटरी ट्रैक प्रॉब्लम हो रही है उसमें आप ले सकते हैं। आपको फीवर है उसमें ये वर्क करेगा। और इसकी जो प्राइस है वो 100 ml के लिए सिर्फ 85 रुपीज़ है। और अब आइए मैं आपको बताती हूँ आपको इसे लेना कैसे है। अगर कोई बड़ा इसे ले रहा है, कोई एडल्ट इसे ले रहा है, तो इसको लेना है 2 चम्मच 3 बार दिन में। और अगर आप किसी बच्चे को दे रहे हैं तो यही जो डोज होगी वो हाफ हो जाएगी। इस प्रोडक्ट को लेने के बाद आपको सेडेशन नहीं होगी। थैंक यू।